नमस्कार दोस्तों। आज हम बनाएंगे साबूदाने और आलू की चकली। इसको बनाने की विधि ऐसी है। ये कम से कम आधा किलो साबूदाना है और ये 1 किलो उबला हुआ आलू है। इस साबूदाने को हमने 7 से 8 घंटे भिगो के रखा है और भिगोने से पहले से अच्छी तरह से धोया है। आप देख सकते हैं कि ये बड़े वाले दाने हैं और जब चकली डालते हैं हम तो ये बड़े वाले दाने उस शेप को तोड़ देते हैं, वो शेप नहीं आने देते हैं। तो उस गोल शेप को लाने के लिए हमें इसे मिक्सर में दरदरा पीसना है, बारीक नहीं करिएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। और अगर छोटे वाले दाने अवेलेबल हैं तो उनको कोई किसी तरीके से पीसने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल भी। वो एकदम सही होते हैं, उनसे कोई दिक्कत नहीं होती है चकली बनाने में। देखिए ये आलू है और इस आलू को हमें अच्छे से मैश करना है। तो इस कटोरी के उपयोग से हम इसको बहुत अच्छे से मैश कर सकते हैं। इसको अच्छे से इसलिए मैश करना है क्योंकि इसमें कोई लम्स या कोई गठान नहीं होना चाहिए। देखिए इस तरह से। इन आलूओं को बहुत अच्छी तरीके से मैश करना है। ये देखिए इस तरह से। ये देखिए साबूदाने को इस तरीके से पीस लिया गया है और ये आलू एकदम मैश कर लिया है। अब इन दोनों को हम आपस में अच्छे से मिक्स करेंगे। जितना हो सके बड़े दानों को अवॉइड करिएगा। ये 1 कटोरी जीरा, छोटी कटोरी, या 2 टेबलस्पून 2 टेबलस्पून रेड चिली पाउडर, लाल मिर्च, और ये 2 टेबलस्पून नमक। आप चाहे तो सेंधा नमक यूज़ कर सकते हैं क्योंकि ये सारी चीज़ें हम पास में यूज़ कर सकते हैं। अब इन्हें बहुत अच्छे से मैश करना है, पूरे मसालों को बहुत अच्छे से साबूदाने आलू में मिक्स करना है। ये देखिए, ये अच्छे से मिलाने के बाद हमने सभी मसालों को साबूदाने और आलू में मिलाने के बाद इस तरीके से एक डो बना लिया है। अब जिसमें हमें वो चटनी निकालनी है उसको हम किसी भी एडिबल ऑयल से ग्रीस करेंगे और जो हमारा सांचा है उसको भी ग्रीस करने के बाद उसमें भर के अब हम चटनी निकालेंगे। ये देखिए। जिस भी शेप की चाहिए आपको, बड़ी छोटी जो भी चाहिए, आप उस तरीके से उसको निकालते जाइए। ये देखिए कितनी शानदार चटनियाँ बन रही हैं। ये देखिए कितनी शानदार चकलियाँ बनी हैं। अब हम इनको इस तरीके से हमारी जितनी भी क्वांटिटी है पूरी यूज़ करके और अब इनको धूप में सुखाएंगे, कड़क धूप में सुखाएंगे। इसको पूरी सूख जाने के बाद आई थिंक 2 दिन में सूख जाएगी अच्छे से। इसको हम जब भी इसको फिर हम गरम तेल में तल के खा सकते हैं। ये देखिए ये हमारी चटनियाँ बन के तैयार हैं और इन्हें अब आप 2 दिन तक कड़ी धूप में सुखाएं। 2 दिन या जब तक आपको ऐसा लगे कि अच्छे से सूख नहीं गए, इनको अच्छे से सुखाएं। और अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया तो इसे सब्सक्राइब करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और शेयर करिए। थैंक यू। ये देखिए ये हमारी चटनियाँ पूरी तरीके से एकदम कड़क सूख कर तैयार है। अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। अब हम इसे तलेंगे। तेल एकदम हम गरम करके फिर गैस को स्लो कर देंगे, इसकी फ्लेम को, तब हम तलेंगे। ये देखिए हमने तल के निकाल लिया है। इनको आप चाहे तो इवनिंग स्नैक्स में ले सकते हैं, स्नैक्स की तरह ले सकते हैं।
चाहे तो आप इसको लंच में भी ले सकते हैं, लंच या डिनर में भी। ये बहुत लंबे समय तक स्टोर करके रखने वाली चीज़ें हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। थैंक यू।